क्या आपके डॉग को डिवॉर्मिंग सही समय पर मिलती है? क्या आपको पता है कि डॉग की सेहत का सबसे ज़रूरी हिस्सा क्या है? जैसे ही आपका पपी 15 डे का होता है, आपको फर्स्ट डोज दे देनी चाहिए और सेकंड डोज 30 डे पे देनी चाहिए। ठीक उसके 15 डे के बाद आप उसके अंदर वैक्सीनेशन करवा सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि कौन सा डिवॉर्मर सबसे बेस्ट है। देखो, डिवॉर्मिंग के लिए आप ब्रॉन्टल पपी, स्काई वॉर्म, इजी पेट पपी सस्पेंशन या फिर वेटिक्विनॉल जैसे ट्रस्टेड ब्रांड्स का यूज़ कर सकते हैं। इनमें से किसी भी सिरप को आप 1 ml पर केजी बॉडी वेट्स के हिसाब से अपने पपी को दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पपी का बॉडी वेट 2 kg है तो उसको 2 ml दे दीजिए। डिवॉर्मिंग डॉग की सेहत का पहला स्टेप है, इसे कभी स्किप ना करें।